बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना नुआ अपडेट आसुची आउ दुई दुईटी लघुचाप नहीं पारे बात्या रूप बढ़ुची भय भय बढ़ाऊची विदेशी पानीपाग संस्था एपटे कालिठू बढ़िबो शीत गत 24 घंटे कोरापुटर सेमिलीगुड़ा सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड एपटे डराऊची बात्या सेपटे डराऊची शीत हाड़भंगा शीतरे थरिबो ओडिशा कालिठू बढ़िबो शीतर परिमाण हाड़ थरिबो एपटे वर्षा को सेपटे शीत हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व वीडियो गोटा लाइक करिया सहित अलग सांग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखचंती पूर्व चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेबे दाना मातुची आउ एक लघुचाप बात्यार रूप नेबा आशंका दक्षिण अंडमान सागर आसंता 15 तारिख में एक लघुचाप सृष्टि होगा संभावना रही है घनीभूत हो बात्यार परिणत हो अवपातर रूप नेब ताहा एबे स्पष्ट होई नहीं। भारतीय पानीपाग विभाग पक्षरु प्रकाश पाइथिबा रिपोर्ट रे विभिन्न मॉडल रो आकलन संपर्क रे सूचना जारी कर जायछि। एथरे कजायछि जे 14 तारिख बेलकु दक्षिण अंडमान सागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हेबो। या प्रभाव रे 15 तारिख बेलकु अंडमान सागर संलग्न दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि हेबो। परवर्ती समय अर्थात 18 तारिख रे यह दक्षिण पूर्व और संलग्न पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर रे 19 बेलकु एक अवपातर परिणत हेबो बोली विभाग पक्षरु कहिछि। तबे एही अवपातर 19 तारिख सुधा बात्यारे परिणत होई पारे बोली जीएफएस ग्रुप आकलन करुछि बोली आईएमडी पक्षरु कहा जायछि। अन्यपटे एही लघुचापटी बात्यारे परिणत होई न पारे बोली एनसीपी और सीएमडब्ल्यूएफ मॉडल आकलन करुथबा बेले लघुचाप हेले यह स्पष्ट सूचना मिली पारि बोली कहा जाउछे। आ सेपटे राज्य को डराउछि शीत कालेठू बढ़िबो शीत गत 24 घंटे कोरापुटर सेमिलीगुड़ा सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड कालेठू बढ़िबो शीत तेबे आगामी 4 ରୁ 5 दिन मध्य कमिबो रातिर तापमात्रा धीरे धीरे 3 ରୁ 4 डिग्री जाए तळको कमिबार संभावना थिबा आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना प्रदान कर जायछि। गत 24 घंटे कोरापुटर सेमिलीगुड़ा सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड कर जायछि। बौद्धरे 13.5 डिग्री और कोरापुटरे 13.8 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर जायछि। फुलबानी रे घन कुहुड़ी देखा जायछि। पाहांती और सकाळ समय घन कुहुड़ी सृष्टि हेबो। एथिपई गाड़ी चालकों को सतर्कतार अवलंबन करने को कहा जायछि। तबे एथिरा बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगो नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।